फ्रेंड्स, तो आज के इस वीडियो में मैं आपको बताने वाला हूं कि अगर आपके लैपटॉप में आवाज़ नहीं आ रहा है तो उसको कैसे ठीक करें। तो दोस्तों, सबसे पहले आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब, वीडियो को लाइक और वीडियो शेयर ज़रूर कीजिएगा और हाँ, बेल आइकन दबाना मत भूलिएगा। तो चलिए दोस्तों, वीडियो स्टार्ट करते हैं। तो दोस्तों, सबसे पहले हमें अपने लैपटॉप में कंप्यूटर पर जाना है और कंप्यूटर पर जाकर राइट क्लिक करके और प्रॉपर्टीज़ लिखा होगा, प्रॉपर्टीज़ पर क्लिक करना है और फिर दोस्तों प्रॉपर्टीज़ ओपन हो जाएंगी। ओपन होने के बाद मैनेजर, टास्क मैनेजर लिखा होगा, तो यहाँ पर टास्क मैनेजर पर क्लिक करना है। अब टास्क मैनेजर के बाद यहाँ पर ये हमारे लैपटॉप की एरो है, ये साउंड, इसके बगल में जो ये डॉट है इसके ऊपर क्लिक करना है और यहाँ पर एंट्रल आर ये लिखा आ रहा है, इसके यहाँ पर जाना है और यहाँ पर राइट क्लिक कर डिसेबल कर देना है और यस कर देना है और दोस्तों फिर ये डिसेबल हो जाएगा और फिर से हमें इसे राइट क्लिक कर अनेबल कर देना है और फिर दोस्तों आप लोग देखेंगे आपका जो आवाज़ नहीं आ रहा था कंप्यूटर में वो आवाज़ वापस आने लगेगा। तो दोस्तों, थैंक यू फॉर वॉचिंग दिस वीडियो, प्लीज़ सब्सक्राइब।